अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में एक जगह फरमाया व मन यतकिल्लाह यजअल लहु मखरजा व यरज़ुक़ु मिन हैसु ला यहतसिब और उसके बाद फरमाया व मन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुह जिन लोगों को खुदा का खौफ है जो अल्लाह से डरते हैं वो जब किसी भी मसाइल में फंस जाते हैं किसी भी किस्म के मसाइल हो तो अल्लाह उनके रास्ता उस मुसीबत से निकलने के लिए ऐसा रास्ता निकाल देता है और उन्हें वहां से अता फरमाता है वो कुछ अता फरमाता है जिसके लिए वो परेशान होते हैं चाहे वो एक इंसान की जरूरियात हों एक घर की जरूरियात हों या एक पूरे मुल्क की जरूरियात हो उन जरूरियात से उन परेशानियों से अल्लाह इस तरह निकालता है कि उस इंसान को या उस घर वाले को या उस मुल्क में उन रहनुमाओं को जो इज्जतदार रहनुमा है कौम की गैरत का ख्याल रखने वाले रहनुमा है बेगैरत और बेजमीर हुक्मरान नहीं गैरतमंद हुक्मरानों के लिए अल्लाह से डरने वाले इंसानों के लिए अल्लाह उस जगह से अता फरमाता है जहां से इंसान सोच भी नहीं सकता और फिर फरमाया वह मैं तवक्ल अल्लाह फो तुम मुझ पर तवक्कल तो करके देखो कि मैं तुम्हारे लिए काफी हूं या नहीं तुमने तो दुनिया पर तवक्कल किया हुआ है और दुनिया भी वो जो सारी तरफ से तुम्हें फंसाने के लिए तैयार है और तुम आंखें होते हुए भी अंधे हो गढ़ा खुदा हुआ है तुम्हारे सामने और तुम उसमें गिरने के लिए तैयार हो ये बात कर रहा हूं मैं इस वक्त की सूरत हाल जो मुल्क अजीज की है यहां देखिए आपने देखा होगा आप भी डॉक्यूमेंट्री फिल्में देखते हैं अपने नेशनल जियोग्राफी की अगर आप मूवीज देखें उसमें एक जानवर होता है जिसे वाइल्ड वाइल्ड डॉग कहते हैं उसका इंग्लिश में नाम हिनू भी है मेरे ख्याल ये हमेशा शिकार करने के लिए छे छे सात सात की तादाद में निकलते हैं दुनिया में याद रख लीजिए ऐसे ऐसे ग्रुप भी हैं कि जिसमें सात सात आठ आठ मुल्क हैं, पावरफुल मुल्क हैं। उनका काम भी यही है जो इन वाइल्ड डॉग का काम है वो भी इसी तरह चारों तरफ से घेरते हैं पहले ये या वाइल्ड डॉग क्या करता है पहले देखेगा हरनों का या किसी भी जानवर का ये चूकता नहीं है इतना होशियार है छोटा है इसका जिसम है मगर ये बड़े बड़े जानवरों से भी टकराने से नहीं चूकता पहले ये छह सात भागते हैं एक तरफ ना सपोज मसलन ये समझे हरणों के रेवड़ पे भाग रहे हैं, हरन इन्हें देख के भागेंगे अब ये इस तरतीब से भागते हैं कि सारे हरण एक तरफ होते चले जाते हैं और एक हरण को अपना निशाना बना लेते हैं ये और भागते भागते चारों तरफ से हमला कर उस हरण को आखिर में काबू कर लेते हैं मेरे मुल्क अजीज आपके मुल्क अजीज अल्लाह के सिवा बे यारो मददगार मुल्क अजीज जहां सिर्फ गैरतमंद आवाम रहती है हुक्मरानों की तादाद तो बेगैरतों की है यकीन करें मेरे मुंह में खाक अगर इनको मौका मिले तो सब कुछ बेच दें इतने बेगैरत लोग हैं ये कि सब कुछ बेच कर भी खुश हो जाएंगे अभी आपने सुना होगा हम ये बात कर रहे हैं पहले भी इससे पहले बात कर की जा चुकी है ना कि मुल्क अजीज एक एक अरब डॉलर के लिए खैरात मांगता फिर रहा है एक अरब डॉलर के लिए और आपने ये ताजा खबर पड़ी होगी कि अभी जो ईरान के साथ आपका मुहिदा था कितने कितने अरसे से यह मुहिदा है आपका वो मुल्क अपनी पाइपलाइन आपके मुहिदे के मुताबिक अपनी सरहदों तक लाकर छोड़ चुका है अभी चंद दिन पहले आपने ऐलान किया था कि आप भी अपनी पाइपलाइन बनाने शुरू करेंगे आपके आका ने फौरन ऐलान कर दिया आपके आका ने जब ऐलान नहीं किया जब पांच छह करोड़ लोगों का वोट इन बेजमीरों ने फार्म फोर्टी सेवन में तब्दील कर रख कर रख दिया इस आका ने जब नहीं कहा जब नहीं कहा कि नहीं हम नहीं, नहीं मानते मगर जब यह मालूम हुआ कि ईरान से आप अपनी गैस लाइन वो गैस लेने के लिए तैयार हैं कि जहां आपको चूल्हों में गैस जल जलाने के लिए मौजूद नहीं है तो फरमाया कि आप ऐसा नहीं कर सकते यह है ये है वो आठ मुल्कों सात मुल्कों पांच मुल्कों का यह वो वाइल्ड डॉग वाली टेक्निक है कि आपको हर तरफ से आ, हर तरफ से काट कर उस कार्नर में लाया जाएगा जब आपकी शहर दबा दी जाएगी और यह मुहिदा गैस लाइन मुहिदा अगर आपने तोड़ा तो 18 अरब डॉलर आप पर जुर्माना होगा आप तो एक एक अरब डॉलर की भीख मांगते फिर रहे हो बेजमीर हुक्मरानों अठारह अरब डॉलर कहां से लाएंगे याद रखिए इस मुल्क अमेरिका में जब कोई दिवालिया हो जाता है जब जिसके पास किसी को देने के पैसे नहीं होते तो फिर उसके उसके एसेट्स जो कुछ उसकी तनसीबात होती हैं उसका कारोबार है उसके खरीदे हुए घर हैं, उसकी खरीदी हुई बिल्डिंग है वो बेचकर फिर ये कर्जा लिया जाता है उनसे आपके पास तो एक अरब डॉलर भी नहीं है ये अट्ठारह अरब डॉलर कहां से लाएंगे आप ये है ये है वो बात जिसको कौम को अपनी आंखें खोल देनी चाहिए उस जगह लाया जाएगा आपको फंसा कर जिस तरह जिस तरह वो जंगली कुत्ते उस हरण को लेकर आ जाते हैं कि मौत के सिवा कोई चारा नहीं होता वहां पर कहां से लाएंगे आप इसलिए वो तो जेल में पढ़ा है कह रहा है कि हमें वो गैरतमंद क्यादत चाहिए जो दुनिया को कह सके हमारे पास नहीं है तो हम नहीं देंगे जो दुनिया को चाहिए कि हम अगर गैस लेनी है तो हम वहां से लेंगे है इनमें ये ताकत जो इस वक्त बैठे हुए हैं या बिठाए गए हैं उनमें ताकत है ये बोलने के लिए ये मुल्क ऐसी ही क्यादत चाहते हैं यहां पर ऐसे ही बेहया बेशरम, बेजमीर बेजमीर आदत चाहते हैं जो जब ये बोलेंगे हर चीज करने के लिए तैयार हो जाएंगे अठारह अरब डॉलर तो अभी हैं अभी आपको और फंसाया जाएगा और फिर उस मुकाम पर लाया जाएगा जैसे कि इस मुल्क की तरह फिर कहा जाएगा कि ये चीजें बेचो वाहिद वो चीज फिर आपको कहा जाएगा कि हमने शुरू में तुम्हें कहा था कि तुम ये मत बनाओ तुमने बहुत अकड़ दिखाई थी, अब बताओ या तो ये बिलियन डॉलर दो या इनसे दस बर्दार हो जाओ उठो वगरना हज ना होगा कब फिर कभी दौड़ो जमाना चाल क्यामत की चल गया फिर नहीं होगी ये क्यामत या मेरे मुल्क के अवाम मेरी मुल्क के वो लोगो भी चंद बेजमीर जनरलों को छोड़कर उस छह लाख फौज में बहुत गैरतमंद लोग मौजूद हैं आंखें खुल जानी चाहिए आपकी वो अगर वक्त आ गया तो फिर लौटाया नहीं जा सकेगा उससे पहले आंखें खोल लीजिए रो रो कर कितने लोग हैं जो बता रहे हैं कि दुनिया की नजरें किस जगह पर है क्या चीज आपसे छीनना चाहते हैं वो आपके आपके सर का साया जो है आपका जो प्रोटेक्शन है आपका पड़ोसी कितना खतरनाक है रिवायती हथियारों से आप नहीं जीत सकते थे उनसे इसलिए उस कौम ने और उस कॉम के मुहबे उस कॉम के जो दोस्त थे उन्होंने आपकी हेल्प की सबसे पहले अल्लाह ने हेल्प की अल्लाह ने तो आपको ताकत बना दिया मगर अगर आप आंखें खुली नहीं रखेंगे आपको गुलाम बनना पड़ेगा यह है वो जो बात वो शख्स कह रहा है कि हमें अपने फैसले खुद करने हैं कोई हमारे फैसले नहीं करेगा कोई हमें नहीं बताएगा कि तुम वहां से गैस नहीं ले सकते वहां से पेट्रोल नहीं ले सकते सब दुनिया ले सकती है मगर आप नहीं ले सकते क्योंकि उन्हें पता है कि आपके यहाँ के, हाँ के चंद जनरल और ये सारे जो इस वक्त हुकूमत में बैठे हैं ये बेगैरत और बेजमीर लोग हैं इनसे ये दुनिया की ताकतें जो चाहे करवा सकती हैं मेरी कौम के मुखलिस अवाम, अवाम तो है ही मुखलिस मेरे भाइयों उन्होंने आपने अपने खलूस का आपने अंदा, आपने बेअंदाज कुर्बानी देकर आपने साबित किया है कि आप एक सच्चे शख्स के साथ हैं अभी भी खड़े रहिए उसके साथ ये दुनिया याद रखिए उन गिद्धों की तरह है जो जो मरने वाले जानवर के मरने का इंतजार करते हैं यह मुर्दों का गोश्त खाने वाली दुनिया है मगर मेरी मुल्क के गैरतमंद आवामों आप जिंदा कौम हो इंशाल्लाह आपको कुछ नहीं कर सकता मैय तक यज्ल मखरज वोन है सोला यात्रा से या खुदा से डरने वालो अल्लाह ने फरमाया मुझसे डरने वालो मत डरो क्या हो गया अगर तुम्हारी यूरोपीय यूनियन और पूरा नॉर्थ अमेरिका अगर आपकी बरामदा बंद कर देगा भूखे नहीं मर जाओगे तुम होने दीजिए बंद अपनी इज्जत का अपनी गैरत का ख्याल करो मत कहोगे कि उसने कह दिया कि हम तुम्हारे पर सेंक्शन लगा देंगे सेंकशन के बावजूद भी कौम रहती है अल्लाह के नबी सलाम आपका घर वाले आपके पूरे सहाबा पर सेंक्शन लगी थी तीन साल आप सलात ने सहाबा कहते हैं खाने को कुछ नहीं होता था हम फला फला चीजें चमड़े तक पानी में भिगो कर और गर्म करके खाते थे उस कुर्बानी का अल्लाह ने यह अजर दिया कि आज पूरे रुए जमीन पर हर छः आदमियों में से एक आदमी मुसलमान है उन आप वसल्लम पर भी सैंक्शन लगी थी अगर मेरे मुल्क पर आपके मुल्क पर गैरतमंद गैरतमंदवाम के मुल्क पर सैंक्शन लगती है तो बर्दाश कीजिए इसे डर से मत डरें ये ड्रावे का ड्रावे का ढकोसला है कि हम अलोन हो जाएंगे ये वो बेगैरत लोग हैं ख्वाजा आसिफ और हर कौन कौन है वो गुजरा वाले के कौन है इन सब के ही है प्रोफेसर साहब उनके कि हम हम तो वेंटिलेटर पर हैं हमारी बरामदात वहाँ हो जाती है बंद हो जाए बरामदात इनशाला वह मुल ज़िंदा रहेगा वही सेंक्शन जो मैंने आपको बताया कि उस वक़्त भी चौदह सौ साल पहले भी उस वक़्त भी ऐसे जालिम लोग थे एक मुठ्ठी बरग्रुप था मोहम्मद अलसलाम के साथ आपको शेब अबिन इबन ताली में तीन साल तक उस घाटी में कैद रहे आप अलहदुल्ल अल्लाह पर तोा कीजिए वमय तोल्ला फाह हसबो इस अल्ला पर अल्लाह पर जिन्होंने अल्लाह पर तोल किया अल्लाह उनके काफ़ी है मैय तक और जो अल्लाह से डरने वाले हैं मखर जर जुखी सो तुमने सोचा भी नहीं होगा अल्लाह ने फरमाया वहां से तुम्हारी कुशादगी के रास्ते निकाल दूंगा मैं फिर एक बिलियन डॉलर की खैरात नहीं मानते फिरोगे मेरी कौम आखें खोल लो अपनी अट्ठारह अरब डॉलर में तो आपको लेकर आ गए अभी और उस वक़्त फंसा कर यहां पर आपके हाथ रखेंगे और कहेंगे कि लिख दीजिए ये जो कुछ भी आप दुनिया की पांचवी फला ताकत हो ये ताकत आज से खत्म हो गई आपके पास याद रखिए याद रखिए चौबीस करोड़ अवामो अपनी जान दे देना मगर ये गवारा मत करना अब ये जो बेगैरतों का फिर टोला आया है फिर इनका ये हाल होगा ये यही करेंगे मेरा आपका पूरी कौम का तवक्ल मेरे अल्लाह की जात है मेरा अल्लाह इंशाला हमें उस तर, इन परेशानियों से निकालेगा वो शख्स ना जिसकी दाढ़ी है ना जिसने साफा बांधा हुआ है मगर उसके दिल में अल्लाह ने वो ईमान डाला है कि उसने कहा कि ला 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 जो शख्स कह देता है वो किसी की वो किसी की गुलामी मंजूर नहीं करता चाहे वो सुपर पावर हो एक नहीं दस सुपर पावर हो वो शख्स है उसके लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह उसकी जिंदगी की हिफाजत फरमाए अल्लाह उसे कामयाब करे इन शाल वो कामयाब होगा क्योंकि मेरी कौम उनके साथ है फिर याद रखिए इस मुलक में जो मकरूज हो जाता है उसकी सारी चीज़ें बेच दी जाती हैं आज दुनिया भर की ताकतें और हमारे वही घड़ी घड़ी में मैं कह रहा हूँ मुझे अपनी ज़बान भी गंदी होती महसूस हो रही है कि वो जो अब फिर लाए गए हैं सब उन कहें या ना कहें उन सब का प्रोग्राम यही है माने या ना माने दुनिया की नज़रें यही हैं कि ये बेज़मीर ही वो काम करा सकते हैं जो गैरतमंद हुक्मरान नहीं करा सकते आके खुली रखिए मेरे अल्लाह की मदद इन ताला हमारे साथ है आपके साथ है उस मुलक के साथ है वो मुलक मेरे रब ने सत्ताईसवीं शब्द को बनवाया था इन श्यामत तक अल्लाह ताला उसे आबाद रखेगा वो वो शब्द थी जब कुरान नाजिल हुआ और इसी कुरान के ये लफ्ज हैं कि वहीं यद तक यद अल्लाह मखर जाऊँ वह युख हो तसीम वहीं तवक लो इन हम अल्लाह से डरने वाले भी हैं अल्लाह से तवक्ल भी करने वाले हैं इन ये सारी दुनिया अपने मुंह की खाएगी मेरे वतन अजीज़ में वो शख्स जो ये लोग समझते हैं कि जेल में डालकर बंद कर गया वो बंद हो गया मेरे अल्लाह की मदद उसके साथ भी है और उन चौबीस करोड़ अवाम के भी साथ है जो अल्लाह से डरने वाले हैं अपनी गैरत की हिफाजत करने वाले हैं और वो चीज़ जो अल्लाह ने कहा हमारे अल्लाह के हाथ में तो हमारी जान भी है मगर अल्लाह ने फरमाया दुनियावी तौर पर अपनी वाहिद तुम तातुम व व मतल ब तो रहूना भई अद्लाक दुनिया में जिंदा रहने के लिए अः मुल्को वो चीज़ें अपने हाथ में रखो जो जिससे अपना दिफा कर सको और वो ये आखिरी चीज़ें याद रखिए दुनिया की लालची नज़रें दुनिया की गंदी नज़रें उसी चीज़ पर आपके लिए तो उसकी हिफाजत के लिए जान की बाजी लगा देना मगर इन बेगैरतों के सामने नहीं झुकना मेरा अल्लाह हमारी हमारे मुदले वतन अजीज़ की चौबीस करोड़ आवाम की और उन मुखलस जानबाज सच्चे अफवाज पाकिस्तान के जनरलों की जो उस मलक से मुखलस हैं जो बेज़मीर नहीं हैं अल्लाह इन श्ला हमारी मदद करेगा और आप भी देखिए उस मलक में भी इनशाला वहाँ से ठंडी हवा का झोंका आएगा जहाँ से आपको और हमें मालूम भी नहीं है मेरा रब हमारे मुल्क की हमारे दीन की हिफाजत फरमाए وما علينا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين